तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो A15 फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, यदि आप ओप्पो A15 का फ़ोन यूज करते हैं और आपका साउंड बहुत ही स्लो हो गया है, तो यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह आपको सेटिंग कहाँ पर मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में आने बाद यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। अब आपको बैक आना है, एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है, एसेबिलिटी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, मोनो ऑडियो। या आप मोनो ऑडियो ऊपर सेटिंग सर्च भी कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। तो यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करने से आपका ओप्पो A50 फ़ोन में बहुत ही साउंड इंक्रीज हो जाएगा। तो इसको करने के बाद आपको बैक आना है, अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है, देन बेस्ट बैंड कैनल पर क्लिक करना है। यहाँ पर बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। तो अब आपको बैक आना है, बैक आने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है, देन यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको नीचे आना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ ओप्पो A15 फ़ोन का। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। इस सेटिंग को ऑन करने से आपका स्पीकर फटा हो, चाहे आपके साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो यही आपको कुछ ओप्पो A15 फ़ोन में इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है, जिसके बाद आपका आवाज़ बहुत ही तेज़ हो जाएगा। तो यह 3 सेटिंग कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। और दोस्तों, यदि आप ओप्पो A15 फ़ोन को आईफोन में कन्वर्ट करना चाहते हैं, चाहे अपने फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं, तो मैंने इन टॉपिक पर वीडियो बना है, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वाचिंग।